नमस्कार दोस्तों, बात करेंगे राजस्थान एलडीसी भर्ती 2022 के बारे में। और जो नई वैकेंसी आने वाली है 14,000 वैकेंसीज का नोटिफिकेशन कब तक जारी होगा, राजस्थान हाई कोर्ट एलडीसी भर्ती परीक्षा का रिजल्ट कब तक आएगा, क्या कट ऑफ रहने वाली है, बात करेंगे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करना है। चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना है ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। बात करते हैं जो नई वैकेंसी है 14,000 पदों पर वो एलडीसी की भर्ती। इस पर जो सिलेबस रहेगा वो आपको 150 क्वेश्चन का सिलेबस रहेगा, जिसमें से आपको 50 क्वेश्चन हिंदी के मिलेंगे, 50 क्वेश्चन इंग्लिश के मिलेंगे और 50 क्वेश्चन राजस्थान जीके से आने वाले हैं। ये सिलेबस रहने वाला है राजस्थान हाई कोर्ट एलडीसी भर्ती परीक्षा का। 50-50 तीनों ही सब्जेक्ट से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। राजस्थान जीके से 50 क्वेश्चन आएंगे, राजस्थान हिंदी से 50 क्वेश्चन आएंगे, इंग्लिश से 50 क्वेश्चन आएंगे, दोनों लैंग्वेज से 50-50 क्वेश्चन प्लस राजस्थान जीके। ठीक है, और इसमें 10 नंबर का करंट अफेयर्स भी शामिल किया जाएगा। ठीक है, तो ये सिलेबस रहेगा राजस्थान की जो 14,000 नई वैकेंसीज आ रही हैं उनके लिए। ठीक है, जल्द ही नोटिफिकेशन जारी होगा, लेटेस्ट अपडेट देंगे आपको इसके बारे में। नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो के प्रोवाइड करवा देंगे इसका कि कब तक नोटिफिकेशन आने वाला है। हाल फिलहाल तो इसका नोटिफिकेशन जब तक नहीं आएगा, जब तक आपका राजस्थान हाई कोर्ट एलडीसी भर्ती परीक्षा 2022 को पूरी तरह से समाप्त नहीं कर दिया जाएगा, इसकी वैकेंसीज को ख़त्म नहीं कर दिया जाएगा, वैकेंसीज के पदों पर इनको पोस्टिंग नहीं दे दी जाएगी। ठीक है, तो इसका रिजल्ट जब तक आएगा, जब तक आप अपनी तैयारी जारी रखें। जो भी एलडीसी भर्ती परीक्षा में अच्छे अंक प्राप्त कर रहे हैं उनको तैयारी करने का मौका मिल रहा है कि वो टाइपिंग की तैयारी करें, बेहतर अंक लाने का प्रयास करें। और जो राजस्थान हाई कोर्ट एलडीसी भर्ती परीक्षा 2022 में 14,000 पदों पर वैकेंसी आने वाली है, उसका नोटिफिकेशन के लिए जो तैयारी कर रहे हैं बेहतरीन तरीके तैयारी से राजस्थान जीके और 50 नंबर की जो हिंदी है इंग्लिश आती है 50-50 नंबर की, उनको कंप्लीट करें ताकि आपका जो भविष्य है 14,000 एलडीसी भर्ती परीक्षा में आप उत्तीर्ण हो जाएं। ठीक है, और जो राजस्थान हाई कोर्ट एलडीसी भर्ती परीक्षा जो हुई थी 2021 की, उसमें अगर आपका नंबर अच्छा आ रहा है तो आप तैयारी करें, क्योंकि इसका रिजल्ट जल्द ही आपको देखने को मिलेगा। मई की फर्स्ट वीक में आपको इसका रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करना है। चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना है ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। धन्यवाद।